Hi, this is Shum Pandey and hope all you doing well. Welcome to my new video. In this video we going to be talking about Vice President of India और हिंदी में अगर इसको कहें तो उपराष्ट्रपति हमारे भारत के। तो लास्ट वीडियो मैंने प्रेसिडेंट के बारे में बात किया था जिसमें हमने ये देखा जो हाईएस्ट कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी या हाईएस्ट कॉन्स्टिट्यूशनल ऑफिस हमारे इंडिया में होता है वो होता है प्रेसिडेंट का। और सेकंड कॉन्स्टिट्यूशनल हाईएस्ट बॉडी की अगर बात की जाए तो वो हो जाते हैं वाइस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया, उपराष्ट्रपति। तो इनके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट चीजें जानेंगे जो एग्जाम के पर्पज से बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है। तो आई एम वेलकम यू, माय नेम इज शुभम पांडे। सो अब देखिए सबसे पहले इसमें क्या लिखा है, द वाइस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया इज द सेकंड हाईएस्ट कॉन्स्टिट्यूशनल ऑफिस इन इंडिया आफ्टर द प्रेसिडेंट। पार्ट 5 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया अंडर चैप्टर 1 एग्जीक्यूटिव डिस्कस द ऑफिस ऑफ वाइस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया। तो वाइस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया सेकंड हाईएस्ट कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी हो जाती है हमारे इंडिया के अंदर। और इनका मेंशन पार्ट 5 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, कॉन्स्टिट्यूशन को 25 पार्ट में टोटल डिवाइड किया गया। अगर आपको टोटल अगर अभी के टाइम पे देखा जाए, जब वो इनिशियली बना था तो 22 पार्ट्स में डिवाइड था। आज के टाइम में वो अभी अगर आप देखें तो कॉन्स्टिट्यूशन को 25 पार्ट में डिवाइड किया है। और जो आपको वाइस प्रेसिडेंट के बारे में पढ़ने को मिलता है वो होता है पार्ट 5 के अंदर आपको वाइस प्रेसिडेंट के बारे में पढ़ने को मिलता है, जो कि आपका एग्जीक्यूटिव का चैप्टर 1 देखे तो उनके बारे में डिस्कस किया गया वाइस प्रेसिडेंट के ऑफिस के बारे में अच्छे से आपके चैप्टर 1 ऑफ एग्जीक्यूटिव, ओके, पार्ट 5 ऑफ चैप्टर 1 एग्जीक्यूटिव के। आगे चलते हैं। He, she acts as the president of India in the absence of president due to death, resignation, impeachment और other situation। इसमें कहने का मतलब ये है कि वाइस प्रेसिडेंट का यही मतलब है कि जब प्रेसिडेंट नहीं होता है, किस किस सिचुएशन में प्रेसिडेंट अपने ऑफिस में नहीं होता है, या तो प्रेसिडेंट की डेथ हो चुकी है, या उन्होंने रिजाइन कर दिया, वहां से वो चले गए हैं, या उनको इम्पीच कर दिया। या जैसे आपको मैं पिछली वीडियो में इम्पीचमेंट का प्रोसेस बताया था, जब कोई प्रेसिडेंट कॉन्स्टिट्यूशन की वायलेशन करता है तो उसको उसके पद से हटा दिया जाता है। तो हटा दिया गया है प्रेसिडेंट को, या फिर अदर सिचुएशन का मतलब वो किसी फॉरेन टूर वगैरह में गए हुए हैं, तब उनकी जगह पर एक्ट जो करेगा वो एक्ट करेगा हमारा वाइस प्रेसिडेंट। इसको जनरली आप एग्जांपल के तौर पे ये भी देख सकते हैं कि हमारे इंडिया में जैसे अभी के टाइम में या पहले के टाइम में MS धोनी कैप्टन होते थे। अगर वो हर्ट हो गए हैं या किसी तरह वो थोड़ी देर के लिए मतलब फील्ड पे नहीं है तो कौन मैनेज करता सब कुछ, तो वो वाइस कैप्टन मैनेज करता जो कि विराट कोहली थे। अभी के टाइम में विराट कोहली है और मेरे ख्याल से वाइस कैप्टन अभी के टाइम में रोहित शर्मा है, तो वो मैनेज करते हैं। उसी तरह प्रेसिडेंट के ना होने पर वाइस प्रेसिडेंट सब कुछ मैनेज करता है। और प्रेसिडेंट कब किस किस कारण से नहीं हो सकते, या तो उनकी डेथ हो गई, या उन्होंने रिजाइन कर दिया, उनको इम्पीच करके उनको मतलब एक तरह से हटा दिया है, महाभियोग चला के इम्पीचमेंट जिसको कहा जाता है, या फिर वो फॉरेन टूर्स वगैरह में गए हैं। तो इंडिया के जो भी कार्यक्रम होंगे, जो भी चलाएंगे वो वाइस प्रेसिडेंट चलाएंगे उनके एब्सेंस में। आगे बात करते हैं। द वाइस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया इज एक्स ऑफिशियो चेयरमैन ऑफ राज्यसभा। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट आपका हो जाता है, वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट इसलिए हो जाता है क्योंकि वाइस प्रेसिडेंट जो होते हैं वो हमारे एक्स ऑफिशियो चेयरमैन भी होते हैं राज्यसभा के। अब यहाँ पे वर्ड को समझे, एक्स ऑफिशियो का मतलब क्या होता है। एक्स ऑफिशियो का मतलब होता है कि आप एक पोस्ट पे आपने ग्रहण किया, मतलब एक पोस्ट को आपने एक्वायर किया। मान के चलिए कोई एक पर्सन वाइस प्रेसिडेंट बना है, तो वाइस प्रेसिडेंट बनने के साथ ही साथ वो ऑटोमेटिकली अल्टीमेटली किसी और पोस्ट का भी हकदार बन जाता है, किसी और पोस्ट की भी उसकी अथॉरिटी उसके पास आ जाती है। जैसे कोई पर्सन अगर वाइस प्रेसिडेंट बनता है हमारे इंडिया का, तो अल्टीमेटली वो राज्यसभा का चेयरमैन भी बन जाता है। राज्यसभा का चेयरमैन क्या करता है, वहां पे हेड करता है। जो आज के टाइम में वेंकैया नायडू हमारे वाइस प्रेसिडेंट है, वो राज्यसभा को हेड करते हैं। और लोकसभा को जो हेड करते हैं वो ओम बिरला जी हैं, स्पीकर ऑफ लोकसभा। ओके, चलिए आगे देखते हैं। He serves for the 5 term but can continue to be in office irrespective of the expiry of the term until the successor assume the office। Article 63 to 73 deal with the qualification election removal of the president। तो इसमें यही बताया है कि उनके टर्म के बारे में बताया कि एक वाइस प्रेसिडेंट 5 साल के टर्म को मतलब उनका जो टेन्योर होता है, उनका टर्म होता है वो 5 साल का टर्म होता है, जब से वो एक इलेक्ट होकर वाइस प्रेसिडेंट बन के आते हैं अपने ऑफिस में। और उसके बाद वो उनका जो टर्म होता है वो एक्सपायर कैसे होता है कि जब तक उनका दूसरा सक्सेसर, इन केस मतलब कि एक प्रेसिडेंट एक वाइस प्रेसिडेंट हट के चला गया, पर लेकिन जब तक नया वाइस प्रेसिडेंट ऑफिस को आके ग्रहण नहीं करता, उसको एक्वायर नहीं करता, तो दूसरा वाइस प्रेसिडेंट पहले जो उससे पहले वाइस प्रेसिडेंट पूर्व वाइस प्रेसिडेंट वहां से नहीं जाता। जैसे वो आके एक्वायर एज्यूम कर लेगा ऑफिस, सक्सीड कर लेगा ऑफिस, नया वाइस प्रेसिडेंट आके, तो वो आके हट जाएंगे। तो इनके बारे में अच्छे से आर्टिकल 63 से लेके आर्टिकल 73 में अच्छे से बताया। इनमें जो वाइस प्रेसिडेंट के क्वालिफिकेशन, इलेक्शन, कैसे उनको रिमूव किया जाता है, इनके बारे में डिटेल से बता रखा है आर्टिकल फ्रॉम 63 to 73। आगे देखते हैं।
इसके बाद कह रहा था नेसेसरी क्वालिफिकेशन रिक्वायर्ड फॉर द पोस्ट आर लिस्टेड बिलो। तो अगर आप एक वाइस प्रेसिडेंट की पोस्ट को एक्वायर करना चाहते हो तो आपके पास जो मिनिमम रिक्वायरमेंट क्या आपको चाहिए होती है। सबसे पहले इसमें जैसे कि इसमें है सिटीजन ऑफ इंडिया होने चाहिए और उनकी एज 35 साल या 35 साल से ज्यादा होनी चाहिए। तो ये सेम आपकी प्रेसिडेंट की भी ये रिक्वायरमेंट थी। एंड देन जो सेकंड इसमें रिक्वायरमेंट कह रहा है, ही शुड नॉट होल्ड एनी ऑफिस ऑफ प्रॉफिट अंडर द यूनियन गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट, पब्लिक अथॉरिटी और लोकल अथॉरिटी। पिछली हमने प्रेसिडेंट की वीडियो में भी ये देखा था कि कोई ऑफिस ऑफ प्रॉफिट होल्ड नहीं करने वाले होने चाहिए। ऑफिस ऑफ प्रॉफिट मतलब कोई भी सरकारी पद पे वो पैसे, मतलब वहां से उनकी सैलरी नहीं आ रही, मतलब सैलरी नहीं आ रही होनी चाहिए। ठीक है, अगर वो वाइस प्रेसिडेंट बनना चाहते हैं तो उनको वो वहां से अपना रेजिग्नेशन देना पड़ेगा। तो सरकारी कोई भी पद, वो चाहे स्टेट गवर्नमेंट भी हो सकता है या सेंट्रल गवर्नमेंट भी हो सकता है। ठीक है, उसके बाद आगे पॉइंट आता है, हाउ इज द वाइस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया इलेक्टेड। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है क्वेश्चन आपके एग्जाम पर्पज के लिए भी, कि एक वाइस प्रेसिडेंट को चुना कैसे जाता है, उसके इलेक्शन कैसे होता है। जैसे पिछली वीडियो में आपको मैंने अच्छे से बताया था प्रेसिडेंट की, जो कि दो तरह के इलेक्शन होते हैं, एक होता है डायरेक्टली और इनडायरेक्टली। ये चीज को समझना बहुत जरूरी है। दोबारा बता रहा हूं, डायरेक्टली एंड इनडायरेक्टली दो तरह के इलेक्शन होते हैं। डायरेक्टली में क्या होता है, आपके सामने 4-5 ऑप्शन है, आपने डायरेक्ट किसी एक को वोट करके उसको जिता दिया और वो जीत के आके आपका एक तरह से मंत्री या कोई भी जिस भी पोस्ट के लिए आपने उसको चूज किया वो आके आपको रूल कर रहा है, उस पे उस पर्टिकुलर पोस्ट को एक्वायर करके उस पर रूल कर रहा है। वो हो गया डायरेक्ट इलेक्शन। इनडायरेक्ट इलेक्शन में क्या होता है, आपने किसी एक पर्सन को जिताया और उसने आगे जाके वो किसी को नॉमिनेट कर रहा, वो आगे जाके जिताया रहा, तो वो आपने जो रिप्रेजेंटेटिव को जिताया वो आगे जाके आपके बिहाफ पे किसी और को जिताया, तो वो हो गया इनडायरेक्ट इलेक्शन। तो जो हमारे प्रेसिडेंट का इलेक्शन था वो भी एक इनडायरेक्ट इलेक्शन ही था, और वाइस प्रेसिडेंट का भी इलेक्शन होता है वो भी एक इनडायरेक्ट इलेक्शन ही होता है। इसको जल्दी से पढ़ लेते हैं। द वाइस प्रेसिडेंट इज इलेक्टेड इनडायरेक्टली बाय द इलेक्टोरल कॉलेज कंसिस्टिंग ऑफ मेंबर इलेक्टेड एज वेल एज नॉमिनेटेड। अब यही सबसे बड़ा पॉइंट बन जाता है जिसके हिसाब से ये क्वेश्चन बनाता है। जो प्रेसिडेंट का हमने पिछले पढ़ा था कि उनके इलेक्शन में सिर्फ इलेक्टेड मेंबर वोट करते हैं। इलेक्टेड मेंबर भी कौन कौन से वोट करते हैं, लोकसभा के भी, राज्यसभा के भी, और लेजिस्लेटिव असेंबली के भी वोट करते थे, और लेजिस्लेटिव असेंबली ऑफ यूनियन टेरिटरी दिल्ली एंड पुडुचेरी के भी उसमें वोट करते थे। याद रखना, दिल्ली एंड पुडुचेरी, ओनली 2 ऑफ द यूनियन टेरिटरी विच पार्टिसिपेट इन द इलेक्शन ऑफ प्रेसिडेंट। पर जो वाइस प्रेसिडेंट, इनमें एक कैच ये हो जाता है, ये एक ट्विस्टेड वाला पॉइंट हो जाता है कि इनमें क्या तो कहते हैं जो इलेक्टेड मेंबर है वो भी वोट करेंगे और नॉमिनेटेड मेंबर भी वोट करेंगे। पर इसमें एक बात ये भी याद रखने कि सिर्फ लोकसभा और राज्यसभा के लोग इसमें वोट करेंगे। इसमें स्टेट के लेवल या यूनियन टेरिटरी के लेवल के कोई भी पर्सन को इंक्लूड नहीं किया था, कोई भी लेजिस्लेटिव असेंबली को हम लेके नहीं आते हैं। ठीक है, तो बस ये इसमें फर्क दोबारा बता देता हूं। प्रेसिडेंट के इलेक्शन में आपके नॉमिनेटेड मेंबर नहीं होते थे, सिर्फ इलेक्टेड मेंबर को ही वोटिंग का चांस होता था, और उसमें स्टेट लेवल पे भी स्टेट असेंबली, जो आपके स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली होती थी और लेजिस्लेटिव असेंबली ऑफ यूनियन टेरिटरी, सिर्फ दिल्ली और पुडुचेरी भी पार्टिसिपेट करते थे। ओनली इलेक्टेड मेंबर, नॉमिनेटेड मेंबर नहीं, सिर्फ इलेक्टेड मेंबर। पर जो वाइस प्रेसिडेंट है उसमें सिर्फ लोकसभा और राज्यसभा के लोग ही करेंगे, ओनली पार्लियामेंट इसमें वोट करेगी, और वो भी इलेक्टेड मेंबर भी करेगी और नॉमिनेटेड मेंबर भी करेगी। पर प्रेसिडेंट के टाइम में नॉमिनेटेड मेंबर नहीं करते, पर इनके टाइम में नॉमिनेटेड भी कर रही है, इलेक्टेड भी कर रही है। पर स्टेट लेवल पे भी कोई, स्टेट लेवल पे ना लेजिस्लेटिव असेंबली को वोट देने का अधिकार है, ना लेजिस्लेटिव काउंसिल की, और यूनियन टेरिटरी में भी किसी का नहीं। तो ये बहुत जरूरी है, तो मैंने थोड़ा सा टाइम वेस्ट किया। उसके बाद में क्या ऑफ द बोथ हाउसेज, उसमें जैसे यही है कि बोथ हाउसेज, लोकसभा एंड राज्यसभा, बोथ हाउसेज के लोग इलेक्टेड मेंबर, नॉमिनेटेड मेंबर की पार्टिसिपेट करेंगे इनके वो वोटिंग में, किसमें, वाइस प्रेसिडेंट की वोटिंग में। और जो उनकी वोटिंग होती है वो होती है सिंगल ट्रांसफरेबल वोट, एंड वोटिंग इज अ सीक्रेट बैलेट कंडक्टेड बाय द इलेक्शन कमीशन। ठीक है, तो ये बेसिकली इसमें थोड़े लोगों को परेशानी होती है कि देखो सिंगल ट्रांसफरेबल वोट क्या होता है। सिंगल ट्रांसफरेबल वोट का मतलब ये होता है कि बेसिकली उनको प्रायोरिटी देनी होती है। मान के चलिए आपके 4 ऑप्शन है वाइस प्रेसिडेंट के लिए, तो उसमें प्रायोरिटी देनी होती है कि आपको पहला, मान के चलिए ऑप्शन ए, ऑप्शन बी, ऑप्शन सी, ऑप्शन डी है, 4 ऑप्शन है, तो सबसे पहला ऑप्शन आप किसको प्रायोरिटी दे रहे हैं, ऑप्शन ए को, दूसरा बी को, फिर सी को, फिर डी को। तो ऐसे आपने सबसे ज्यादा किसको, ए को दिया है। फिर ऐसे काउंट किया जाएगा कि ए को कितने मिले हैं, अगर ए है तो आगे वो रेस में चलेगा, और जिसको सबसे कम मिले उसको एक्सक्लूड कर देंगे। फिर बचे 3, फिर 3 में काउंटिंग होंगी, उसमें फिर एक और निकाल देंगे, बचेंगे 2, फिर 2 में से 1 जीतेगा। तो ऐसे करके इनका बेसिकली वोट होता है। इसके एक अलग से मैं वीडियो बना दूंगा कि वोट के लिए बहुत इंपॉर्टेंट एक इलेक्शन काफी अच्छा होता है। और जो ये वोट करते हैं, जो उस टाइम जो ये लोग वोट करते हैं, लोकसभा राज्यसभा के दोनों इलेक्टेड एंड नॉमिनेटेड, वो एक यहाँ पे आपको वर्ड दिख रहा होगा, सीक्रेट बैलेट।
सीक्रेट बैलेट में वो वोट करते हैं। सीक्रेट बैलेट का मतलब ये होता है वो किसी को बताते नहीं है कि हाँ भाई हमने किसको वोट किया, सीक्रेट रखते हैं और वो अपना वोट लिख के एक डब्बे में डाल देते हैं, बैलेट मतलब एक डब्बे में डाल देते हैं और उसके बाद काउंटिंग के बाद जो भी जीता जाता है उसको देते हैं। द इलेक्शन ऑफ अ वाइस प्रेसिडेंट इज स्लाइटली डिफरेंट फ्रॉम द इलेक्शन ऑफ अ प्रेसिडेंट एज अ मेंबर ऑफ द लेजिस्लेटिव असेंबली आर नॉट पार्ट ऑफ इलेक्टोरल कॉलेज ऑफ वाइस प्रेसिडेंट। जैसे कि मैंने आपको बताया दिया कि ये थोड़ा डिफरेंट होता है वाइस प्रेसिडेंट का इलेक्शन एक प्रेसिडेंट के इलेक्शन से, क्योंकि इसमें जो स्टेट लेजिस्लेचर के लोग होते हैं, स्टेट लेजिस्लेचर मतलब स्टेट असेंबली के लोग, क्योंकि काउंसिल को तो इंक्लूड नहीं करते हैं, स्टेट लेजिस्लेचर के लोग इसमें पार्टिसिपेट नहीं करते हैं किसके, हमारे वाइस प्रेसिडेंट के इलेक्शन में। वो प्रेसिडेंट के इलेक्शन में पार्टिसिपेट करते थे, याद रखना है, ठीक है। और इसमें आपके जो लोकसभा और राज्यसभा के लोग भी हैं उसमें भी इलेक्टेड और नॉमिनेट दोनों ही पार्टिसिपेट कर रहे हैं हमारे वाइस प्रेसिडेंट को। यही इंपॉर्टेंट, दोनों में फर्क हो जाता है प्रेसिडेंट और वाइस प्रेसिडेंट के इलेक्शन में, तो ये आपको नोट करना है। अकॉर्डिंग टू द इलेक्शन कमीशन द इलेक्टोरल कॉलेज फॉर द 2017 वाइस प्रेसिडेंट इलेक्शन कंसिस्ट ऑफ द फॉलोइंग मेंबर। तो कौन कौन से लोग इसके अंदर आते हैं इलेक्शन कमीशन के हिसाब से, 2017 के हिसाब से देखें तो राज्यसभा में 233 जो आपके इलेक्टेड मेंबर है और 12 जो प्रेसिडेंट नॉमिनेट करता है अलग अलग फील्ड से, आर्ट्स के फील्ड से, आपके साइंस के फील्ड से या लिटरेचर के फील्ड से, तो ये दोनों ही इसमें आ जाते हैं, इलेक्टेड मेंबर भी नॉमिनेटेड मेंबर भी, किसमें, राज्यसभा के। प्लस लोकसभा के आपके 543 जो इलेक्टेड मेंबर है प्लस 2 नॉमिनेटेड जो प्रेसिडेंट करता है एंग्लो इंडियन, वो दोनों इसके अंदर आ जाते हैं, नॉमिनेटेड प्लस इलेक्टेड। तो टोटल ये सारा कुछ मिला के जो इलेक्टोरल कॉलेज में जो टोटल पर्सन बन जाते हैं वो 790 बन जाते हैं। 790 ही बेसिकली डिसाइड करते हैं कि हमारा वाइस प्रेसिडेंट इंडिया का कौन होगा, उनको वोट देंगे। ओके, तो यहां तक सारी मेन चीजें बात होगी। अब बात करते हैं कि इज वाइस प्रेसिडेंट ऑल्सो इम्पीच एज अ प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया। हमने जब प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया पढ़ा तो आपने बहुत उसमें सुना होगा इम्पीचमेंट। इम्पीचमेंट एक वर्ड होता है। इम्पीचमेंट का मतलब होता है उनको अपने समय के पहले या कोई भी उन्होंने कुछ ऐसा काम किया है कि उनको हटा देना। अब ये जो प्रेसिडेंट होते हैं, जब प्रेसिडेंट की बात अगर मैं सिर्फ करूं तो प्रेसिडेंट का हमारे एक तरह से लिखा हुआ है कि प्रेसिडेंट को आप उसकी पोस्ट से तभी हटा सकते हैं, उसको इम्पीच तभी कर सकते हैं अगर उसने वायलेशन ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन किया है। मैं दोबारा बता रहा हूं, उसने वायलेशन ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, कि उसने किसी तरह कॉन्स्टिट्यूशन का अपमान किया या कॉन्स्टिट्यूशन को ढंग से माना नहीं है, तब जाके प्रेसिडेंट को आप उसकी पोस्ट से हटा सकते हैं, उसको इम्पीचमेंट का प्रोसेस चला सकते हैं। जैसे मैंने बताया था आपको, कोई भी राज्यसभा या लोकसभा चला सकती है, उसके बाद इनिशिएट करती है, फिर उस पर मेजोरिटी लेके आती है, उसका एक अच्छा प्रोसेस है। तो अब इसमें यह क्वेश्चन है कि क्या एक वाइस प्रेसिडेंट को आप प्रेसिडेंट की तरह मतलब इम्पीच कर सकते हैं, तो इसके बारे में पढ़ते हैं। नो, अनलाइक प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया हु कैन इम्पीच फॉर्मली, देयर इज अ नो फॉर्मल इम्पीचमेंट फॉर द वाइस प्रेसिडेंट। राज्यसभा कैन सिंपली पास अ रेजोल्यूशन विथ अ मेजोरिटी एंड लोकसभा कैन पास इट। तो इसमें कह रहे हैं नहीं कि जैसे कि एक प्रेसिडेंट के लिए एक फॉर्मल मतलब एक तरह से इम्पीचमेंट का प्रोसेस बना हुआ है, उस तरह से तो कोई एक इम्पीचमेंट का प्रोसेस वाइस प्रेसिडेंट के लिए नहीं है। मतलब कोई प्रॉपर गाइडलाइंस नहीं है कि इसने अगर एक वायलेशन ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन किया या कोई भी एक नियम, कोई भी एक चीज करता तो इसको हम वाइस प्रेसिडेंट को इम्पीच कर देंगे। पर ये एक तरह से मैं कह सकता हूं कि इसमें मतलब आप समझ सकते हैं कि सिर्फ जो हमारे राज्यसभा वाले वही इनको इम्पीच कर सकते हैं। राज्यसभा का ही चेयरमैन होता है वाइस प्रेसिडेंट, और राज्यसभा कोई के जो अलग जो राज्यसभा के बहुत सारे मेंबर हैं, 250 मेंबर्स में टोटल होते हैं, अगर उनको कहीं लगता है कि हमारे वाइस प्रेसिडेंट ने कोई ऐसा काम किया है कि इन्होंने सही नहीं किया, तो वो उनका इम्पीचमेंट पे उनका प्रोसेस चला सकते हैं। मैं दोबारा इसमें एक बार थोड़ा क्लियर कर देता हूँ कि प्रेसिडेंट को आप इम्पीच कर सकते हैं। प्रेसिडेंट इम्पीच इसलिए एक ही चीज से हो सकता है कि उसने वायलेशन ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन किया, कॉन्स्टिट्यूशन का अपमान किया, तभी उस पर किसी भी हाउस में, लोकसभा या राज्यसभा में, उसके ऊपर इम्पीचमेंट का प्रोसेस स्टार्ट हो सकता है। पर ऐसा कोई फॉर्मली नहीं है। अगर हम वाइस प्रेसिडेंट की बात करें, वाइस प्रेसिडेंट के लिए कोई स्पेशली अलग से नहीं लिखा है कि इनको हटाया जा सकता है कोई प्रॉपर ग्राउंड पे। पर राज्यसभा को कभी लगता है कि हाँ भाई इन्होंने मतलब कुछ गलत किया, तो सिर्फ राज्यसभा के पास पावर है उनके ऊपर इम्पीचमेंट प्रोसेस स्टार्ट करने का। तो राज्यसभा को कभी लगता है इन्होंने ढंग से काम नहीं किया, तो वो एक इम्पीचमेंट का रेजोल्यूशन पास कर सकते हैं और उनको हटाने की आगे प्रक्रिया स्टार्ट कर सकते हैं। आगे देखते हैं। ऑल्सो अनलाइक द प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया हु कैन बी इम्पीच ऑन द ग्राउंड ऑफ वायलेशन ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन, देयर इज नो ग्राउंड मेंशन इन द कॉन्स्टिट्यूशन फॉर रिमूवल ऑफ द प्रेसिडेंट ऑफ वाइस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया। तो जैसे कि मैंने आपको बताया है कि प्रेसिडेंट के लिए एक मतलब प्रॉपर ग्राउंड रखा हुआ है कि भाई अगर तूने वायलेशन ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन किया तो हमारे पास हक बनता है, पार्लियामेंट के पास हक बनता है कि आपको इम्पीच कर दिया जाएगा। पर वाइस प्रेसिडेंट के लिए ऐसा कोई भी ग्राउंड नहीं है। उनको कुछ भी लगे, ऐसा कुछ भी गलत लगे, अगर आपके जो राज्यसभा वाले हैं और वहां के जो मेंबर है वो एग्री करते हैं कि हाँ हमारे वाइस प्रेसिडेंट ने कुछ गलत किया, तो वो इम्पीचमेंट का प्रोसेस स्टार्ट कर सकते हैं। तो ये जनरली क्वेश्चन पूछ लेगा किसके पास पावर है, तो पार्लियामेंट के सिर्फ राज्यसभा के पास पावर है। जो राज्यसभा उनका हाउस है, ओनली द राज्यसभा हैज द पावर टू स्टार्ट और इनिशिएट इम्पीचमेंट प्रोसेस इन केस ऑफ
इम्पीचमेंट ऑफ वाइस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया। ठीक है, तो बस यही था इनसे रिलेटेड, बस यही क्वेश्चन है जो भी आपको मैंने बताया। ठीक है, तो ये आप इसको देख सकते हैं अच्छे से। बाकी हमारे जो भी प्रेसिडेंट रहे हैं बहुत इंपॉर्टेंट बहुत है उसमें, तो इसमें से मोस्टली प्रेसिडेंट आपके जो वाइस प्रेसिडेंट है वो प्रेसिडेंट भी बने, जैसे सर्वपल्ली राधाकृष्णन, डॉक्टर जाकिर हुसैन, फिर हमारे वीवी गिरी हैं साहब हैं, उसके बाद फिर हमारे के आर नारायण है, ये कौशल रमन नारायण, उसके बाद ये जो जस्टिस मोहम्मद हदायतुल्लाह है ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इनके बारे में क्योंकि टाइम मिला तो मैं अच्छे से इनकी बायोग्राफी लेके आऊंगा, बहुत इंपॉर्टेंट पर्सन है। ठीक है, तो अभी हमारे जो लास्ट थे वो मोहम्मद हमीद अंसारी, वो उनके बाद जो अभी के टाइम में जो करंट चल रहे हैं वो है हमारे वेंकैया नायडू। तो याद रखना वेंकैया नायडू आपके राज्यसभा टीवी अगर आप खोलते हो तो उनमें चेयरमैन यही होते हैं। और ये भी याद रखना जो वेंकैया नायडू है, जो मतलब हमारे वाइस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया है, ये एक्स ऑफिशियो चेयरमैन है किसके, हमारे राज्यसभा के। और ये भी इसमें से एक बात याद रख लें, यहाँ पे इन्होंने लिखना भूल गया कि मतलब कि जो एक्स ऑफिशियो चेयरमैन है वो ही जो पर्सन होता है वो आपके राज्यसभा का चेयरमैन होता है, और जो उसको सैलरी मिलती है वो राज्यसभा के चेयरमैन होने की सैलरी मिलती है। वाइस प्रेसिडेंट की कोई अपनी एक सैलरी नहीं होती। वाइस प्रेसिडेंट जब राज्यसभा का चेयरमैन की तरह एक्ट करता है, वहां पे जब वो एज ए चेयरमैन बैठता है तो उसको जो सैलरी मिलती है वो उसी की सैलरी मिलती है। ठीक है, तो बस यही है, बाकी मैं इसमें और कुछ ऐड तो मैं नहीं करा, तो बाकी जो भी ऐड होएगा मैं अपनी वेबसाइट पे ऐड कर दूंगा, तो आप जाके यहाँ पे विजिट कर सकते हैं। बाकी थैंक यू। ठीक है।